क्या आप किसी के छींक पर रास्ता बदल लेते हैं या काम रोक लेते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। हमारे दरमियान ये गलत फहमी फैलाई गई है कि हम जब घर से निकलते हैं अगर कोई छींक दे तो हमारे सफ़र में या काम में रुकावट बन सकती है, जबकि इस्लाम में बदचुगनी लेना सख्त मना है। छींक अल्लाह की दी हुई एक बहुत बड़ी रहमत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला छींक को पसंद फरमाते हैं और जमाही को नापसंद करते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदचुगनी लेने से मना फरमाया है। इसीलिए छींक पर अल्हम्दुलिल्लाह कहें, काम मत रोकें, दीन की सही समझ रखें। फ़ी अमानिल्लाह।